सर्दी खांसी है तो अपनाएं घरेलू उपाय। नंबर 1, आधा चम्मच शहद में 1 चुटकी इलायची पाउडर और कुछ बूंद नींबू के रस की बूंदें डालिए। इस सिरप का दिन में 2 बार सेवन करें। आपको खांसी जुकाम से काफ़ी राहत मिलेगी। नंबर 2, जितना हो सके गर्म पानी पिएं। आपके गले में जमा कफ खुलेगा और आप सुधार महसूस करेंगे। नंबर 3, ब्रेंडी तो पहले ही शरीर गर्म करने के लिए जानी जाती है। इसके साथ शहद मिक्स करने से जुकाम पर काफ़ी असर होगा। नंबर 4, अपनी चाय में अदरक तुलसी काली मिर्च मिलाकर चाय का सेवन कीजिए। इन तीनों तत्वों के सेवन से खांसी जुकाम में काफ़ी राहत मिलती है। नंबर 5, अदरक के रस में तुलसी मिलाएं और इसका सेवन करें। इसमें शहद भी मिलाया जा सकता है। नंबर 6, लहसुन को घी में भून लें और गरम गरम ही खा लें। यह स्वाद में खराब हो सकता है लेकिन स्वास्थ्य के लिए एकदम शानदार है।